Hi everyone, a very good morning to all of you. My name is Karnima and I welcome you all to another session of RBI 247, wherein we discuss finance current affairs that are relevant for RBI Grade B and SEBI Grade A exam. So in today's video, we're going to talk about three very important topics. The first one being the draft guidelines for government securities lending. The second one is UPI Lite. We will understand what is UPI Lite and why it was brought out. And then liquidity to move to neutral. So liquidity in the economy is shifting from surplus to now neutral. Hum samjhenge ye kaisa ho raha hai and why was this surplus in the first place. Okay. So the first topic that we're going to talk about is securities lending buying mechanism. Ye hum pehle mechanism samajhte hain ki securities lending and buying mechanism abhi tak kaise hota hai. So isme three parties are involved. One is the borrower, then is the lender. So jab lending aur borrowing ki baat ho rahi hai, लेंडिंग एंड बाइंग मैकेनिज्म, तो एक बोरोअर तो इन्वॉल्व होगा ही, ऑल्सो अ लेंडर एंड अ सेंट्रल काउंटर पार्टी और अ क्लियरिंग कॉर्पोरेशन. सो दिस इज जनरली अ क्लियरिंग कॉर्पोरेशन विच इंश्योर्स की बोरोअर जो बोरो कर रहा है सिक्योरिटीज, इट इज सेफ, द ट्रांजेक्शन इज सेफ, द बोरोअर यू नो द बोरोअर इज ऑथेंटिक एंड एट द सेम टाइम जो मनी पे बैक करना है बोरोअर को, इट विल बी हैपनिंग. जो कोलैटरल दे रहा है बोरोअर, दैट विल ऑल्सो टेक प्लेस. सो द ट्रांजैक्शन इज सेफ. ये सब काम जो होता है ये क्लियरिंग कॉर्पोरेशन का होता है. सो व्हाट हैपेंस इज अ बोरोअर इज इन नीड ऑफ सिक्योरिटीज. बोरोअर नीड सिक्योरिटीज फॉर एग्जाम्पल टू सेल. तो मार्केट में किसी सिक्योरिटी का प्राइस बहुत ज्यादा है, लेट सपोज 1000 करंटली, एंड द बोरोअर नोज कि गोइंग फॉरवर्ड दिस विल फॉल डाउन. तो गोइंग फॉरवर्ड let's say at the end of the day ye 900 ka ho jayega. So the borrower wants to sell the security at 1000 and then buy back the security at 900. Okay, to abhi wo sell karna chahta hai but they do not have the security, they do not have the security currently. What they will do is they will borrow the security. So they will borrow, let's say stock hai ek security or any other security, they will borrow from the lender. Ab ek lender hai who has these securities and these are idle securities for them. Theek hai, he is not using these securities currently. To ye apni securities ko lend kar sakte hain ek din ke liye, do din ke liye ye apni securities ko lend kar sakte hain in return of a fee or interest. To ek fee ya interest leke ye apni securities ko lend kar sakte hain. Okay, so the borrower borrows the security and the lender lends the security. Now what the borrower will do, he or she can sell these securities which he has borrowed and can buy back the security at the end of the day at 900 and then give back the security to the lender along with a fee. So fee to pehle bhi deni hoti hai. Fee, let's suppose the fee is 20 rupees. So even in this case the borrower earned 80 rupees after giving this fees. So 100 ka profit yahan se ho gaya. Is process ko hum kehte hain short sale process. Short sale process. ओके, सो अब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में ये कैसे होगा. बोरोइंग एंड लेंडिंग के दो लेग्स हैं. अंडर दीज ड्राफ्ट गाइडलाइंस व्हाट द आरबीआई इज ब्रिंगिंग इज कि जो बोरोअर है एंड लेंडर है, द बोरोअर विल बोरो द सिक्योरिटीज जिसकी उनको जरूरत है एंड एट द सेम टाइम दे विल गिव अ कोलैटरल. अ कोलैटरल दे देंगे इन केस दे डू नॉट रिटर्न these securities to the lender. तो जो lender है वो इस collateral को use कर सकता है. तो collateral देना बहुत जरूरी है. तो first leg of the transaction is the lending and borrowing of the security. The first leg of the transaction is the lending and borrowing of the security जिसमें deal हो रही है. For example, a dated security, एक government की dated security है and जो collateral है वो दूसरी security है, let's say T-bill. So this borrower is in need of this dated bill, dated government security, and in return they give a collateral along with the fees. अब इसमें एक margin requirement भी होती है. Borrower को एक margin भी देना पड़ता है to either a broker or to the CCP. In this case it is not very clear, but CCP को पता होना चाहिए and the CCP will determine कि ये margin requirement कितना होगा. Okay, so under these draft guidelines, it is not yet clear that a borrower will receive the margin or the CCP will receive the margin. Okay, but there are two legs of the transaction. इस transaction में दो leg हैं, दो phases हैं. First phase में जो security की buying and lending हो रही है, that will take place and along with that, एक collateral भी दिया जाएगा
एंड फिर लेंडर रिटर्न कर देगा वो कोलैटरल को व्हेन ही और शी रिसीव्स द सिक्योरिटी दैट वाज लेंडेड अलोंग विद अ फी. ओके, तो एट द एंड ऑफ द ट्रांजैक्शन लेंडर जो है सिक्योरिटीज को रिटर्न कर देगा कोलैटरल सिक्योरिटीज को एंड विल रिसीव द सिक्योरिटीज जो बोरोवर ने बोरो करी थी. राइट, अब दिस इज गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लेंडिंग ट्रांजैक्शन, GSL, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लेंडिंग ट्रांजैक्शन. डीलिंग इन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज टू इन्वॉल्व लेंडिंग ऑफ एलिजिबल गवर्नमेंट सिक्योरिटीज. ये एलिजिबल गवर्नमेंट सिक्योरिटीज क्या है वो हम समझेंगे, इस ड्राफ्ट गाइडलाइंस में एक्सप्लेन है. फॉर GSL फ्री, एक फी के बदले में आप लेंड कर सकते हो अपनी सिक्योरिटीज को. ठीक है, दिस इज फॉर द लेंडर. सो द लेंडर कैन लेंड द सिक्योरिटीज फॉर अ फी बाय द ओनर ऑफ दी सिक्योरिटीज. तो ये लेंडर इज द ओनर. ये लेंडर कौन है? ये ओनर है जिनके पास सिक्योरिटीज हैं. नाउ दे कैन लेंड दिस, दे आर द ओनर इन रिटर्न फॉर अ फी ऑन द कोलैटरल ऑफ अदर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज. अब ये एक कोलैटरल रिसीव करेंगे बोरोवर से. In case the borrower doesn't give back the securities, then collateral ko utilize kara jayega. For a specific period of time, with an agreement that the borrower shall return the security borrowed to the lender and the latter, that is the lender, shall return back the security received as collateral to the former at the end of the agreed period. ठीक है? तो firstly क्या हो रहा है? Borrower ने borrow करा and collateral दे दी. And secondly क्या हो रहा है? The lender will give back the collateral once they receive the security. ठीक है, जब borrower ने security को return कर दिया तो lender collateral दे देंगे. ठीक है, this is the entire process of transaction, the GSL, government securities lending transaction में ये पूरा process follow हो रहा है. Okay, हमने securities lending and buying mechanism पढ़ लिया. अब ये over the counter होगा. Over the counter क्या होता है? एक होता है exchange traded mechanism, जो एक स्टॉक एक्सचेंज पे ये ट्रांजैक्शंस होती है. एक होता है ओवर द काउंटर मार्केट. ओवर द काउंटर इज डायरेक्टली होता है एंड इट इज आल्सो इन दिस केस जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लेंडिंग का केस है इसमें एक इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के थ्रू होगा. अब एक इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म क्या है? इट इज नथिंग बट एन एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग यूजिंग अ सॉफ्टवेयर. सो एक एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग यूजिंग अ सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जहां पे लेंडिंग और बोरोइंग होती है जनरली इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे ही होती है. But it is not a recognized stock exchange. So this ETP is other than a recognized stock exchange. It is not a recognized stock exchange. एक अलग electronic trading platform पे ये होगा over the counter mechanism से. Okay? So the over the counter mechanism refers to markets where transactions are undertaken in any manner other than on exchanges. Okay? ओके, अब एलिजिबल सिक्योरिटीज क्या है? व्हाट आर दी सिक्योरिटीज जिनकी बाइंग एंड सेलिंग हो सकती है, बाइंग एंड बोरोइंग एंड लेंडिंग हो सकती है एंड कोलैटरल किसको दे सकते हैं? सो सबसे पहले तो जिनकी बोरोइंग एंड लेंडिंग हो सकती है दीज आर सिक्योरिटीज इशूड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट एक्सक्लूडिंग द टी बिल्स, एक्सक्लूडिंग द टी बिल्स. ठीक है, तो बोरोइंग एंड लेंडिंग किन सिक्योरिटीज की हो सकती है? द सिक्योरिटीज इशूड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट एक्सक्लूडिंग द टी बिल्स. बट अब कोलैटरल किसको दे सकते हो? अब कोलैटरल किसको दे सकते हो? द गवर्नमेंट सिक्योरिटीज इशूड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट इंक्लूडिंग द टी बिल्स एंड ऑल्सो द स्टेट गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज. सो द सिक्योरिटीज इशूड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, सिक्योरिटीज इशूड बाय द स्टेट गवर्नमेंट एंड ऑल्सो इंक्लूडिंग द टी बिल्स. तो टी बिल्स को भी आप कोलैटरल में दे सकते हैं इफ यू आर अ बोरोवर. ओके, सो दिस शैल बी एलिजिबल फॉर प्लेसिंग एज कोलैटरल अंडर द GSL ट्रांजेक्शन. ठीक है, अब पार्टिसिपेंट्स कौन कौन है? कौन कौन इस ट्रांजैक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं बोरोवर और लेंडर बनके? सो द फॉलोइंग एंटिटीज आर एलिजिबल टू पार्टिसिपेट. एन एंटिटी विच इज एलिजिबल टू अंडरटेक रेपो ट्रांजैक्शंस. तो कुछ ऐसी एंटिटीज हैं जो रेपो ट्रांजैक्शंस में पार्टिसिपेट कर सकती हैं. दीज आर एनी रेगुलेटेड एंटिटी. नाउ व्हाट इज अ रेगुलेटेड एंटिटी? एनी बैंक, NBFCs, AIFIs, इन सबको कहते हैं रेगुलेटेड एंटिटीज. एनी लिस्टेड कॉर्पोरेट विच is eligible for repo transactions, listed corporate eligible for repo transactions, any listed company or any AIFI. Okay? So, yes, any All India Financial Institute. Uske ilawa, any other entity approved by the RBI for this purpose, to RBI bhi bata sakta hai ki koi agar entity aur is purpose ke liye include ho jaye, further RBI batayega ki kaun si aisi entity iske liye eligible ho sakti hai going forward. And the third entities that are eligible
टू अंडरटेक शॉर्ट सेल ट्रांजैक्शन. तो अभी जो हमने शॉर्ट सेल मैकेनिज्म पढ़ा था जिसमें बोरोवर जो होता है दे बोरो द सिक्योरिटीज एंड सेल द सिक्योरिटीज एंड फर्दर एट द एंड ऑफ द डे और आफ्टर अ डे और टू दे रिसीव दे बाय बैक द सिक्योरिटीज एंड गिव टू द पर्सन दे हैव बोरोड फ्रॉम टू द लेंडर. ठीक है, तो ये शॉर्ट सेल प्रोसेस है. शॉर्ट सेल प्रोसेस में सिक्योरिटीज जिनका प्राइस जनरली लो हो रहा होता है तो वो आप इनिशियली सेल कर दो एट हाई प्राइस एंड जब प्राइस कम हो जाए तब आप बाय बैक कर दो. अब सेल करने के लिए आपके पास सिक्योरिटीज होनी चाहिए तो आप कहां से लेंगे, आप बोरो करेंगे इधर फ्रॉम द ब्रोकर और फ्रॉम द लेंडर. तो आप अपने ब्रोकर से भी बोरो कर सकते हैं. ये होता है शॉर्ट सेल प्रोसेस. ठीक है, तो सिक्योर एंटिटीज दैट आर एलिजिबल टू अंडरटेक द शॉर्ट सेल ट्रांजैक्शंस, व्हाट आर दीज एंटिटीज, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स, प्राइमरी डीलर्स, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स और एनी अदर एंटिटीज विच आर टोल्ड बाय द आरबीआई गोइंग फॉरवर्ड. आरबीआई बताएगा कि कौन सी ऐसी एंटिटीज इसमें इंक्लूड हो सकती है शॉर्ट सेल ट्रांजैक्शंस के लिए. ठीक है, अब इनका टेनोर क्या होगा, ये पूरी जीएसएल ट्रेडिंग प्रोसेस का क्या टेनोर होगा इस पूरी ट्रांजैक्शन का. सो मिनिमम पीरियड इज वन डे एंड मैक्सिमम इज 90 डेज. तो ये पूरी ट्रांजैक्शन का टाइम पीरियड द टेनोर विल बी मिनिमम वन डे एंड मैक्सिमम 90 डेज. ट्रेडिंग प्रोसेस, अब ये जो ट्रेडिंग प्रोसेस है इट इज म्यूचुअली अग्रीड ट्रेडिंग प्रोसेस इंक्लूडिंग बायलैटरल और मल्टीलैटरल. बायलैटरल और मल्टीलैटरल मतलब एक बोरोवर एक लेंडर से भी ले सकता है और मल्टीलैटरल प्रोसेस भी हो सकता है बहुत सारे लेंडर्स से. कोर्ट ड्रिवन और ऑर्डर ड्रिवन. अब कोर्ट ड्रिवन प्रोसेस जनरली क्या होता है, जब आप एक बोरोवर कोर्ट देता है कि अगर इस कोर्ट पे फॉर एग्जांपल अगर 5500 रुपीस पे अगर सिक्योरिटीज मिल रही है देन दे कैन टेल देयर ब्रोकर टू बाय. तो आपने एक कोर्ट दिया है. ओके, फॉर एग्जांपल 500 टू 600 के बीच में अगर सिक्योरिटीज है तो यू कैन बाय. तो यू हैव गिवन अ कोटेशन, सो द बोरोवर गिव्स अ कोर्ट. ओके, एंड ऑर्डर ड्रिवन में क्या होता है, ऑर्डर ड्रिवन में एट द एग्जिस्टिंग प्राइस, तो जो भी प्राइस चल रहा है द बोरोवर गिव्स द ऑर्डर टू द ब्रोकर टू बोरो द सिक्योरिटीज. ठीक है, तो ऑर्डर ड्रिवन में बोरोवर एग्जिस्टिंग प्राइस पे बोलता है कि बोरो कर लो अपने ब्रोकर को. एंड देन कोर्ट ड्रिवन में क्या होता है, कोर्ट दिया जाता है कि जब इस प्राइस पे आ जाए और दिस इज आर कोर्ट, ये हमारा कोर्ट है, तो ऐसे डिफरेंट बोरोवर्स अपना कोर्ट बताते हैं. तो कोर्ट कोटेशन होती है जो आप अपनी सिक्योरिटीज का और बोरोइंग का के टाइम पे बताते हैं. ओके, एंड अनोनिमस और अदरवाइज एज वेल. अनोनिमस मींस द बोरोवर विल नॉट नो हु द लेंडर इज एंड द लेंडर विल नॉट नो हु द बोरोवर्स इज. एंड ये ईटीबी प्रोसेस पे होता है, एक्सचेंज ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे होगा ये. ठीक है, ओके, द सेटलमेंट ऑफ ट्रेड. अब ये सेटलमेंट कैसे होगी, ऑल जीएलएस ट्रांजेक्शन शैल बी सेटल ऑन डिलीवरी वर्सेज डिलीवरी बेसिस. वॉट इज डिलीवरी वर्सेज डिलीवरी बेसिस, सी अंडर दिस जो डिलीवरी ऑफ सिक्योरिटीज है दैट इज टेकिंग प्लेस साइमल्टेनियसली फ्रॉम द बोरोवर टू द लेंडर. अब बोरोवर लेंडर से बोरो कर रहा है सिक्योरिटीज को, बोरोवर लेंडर से बोरो कर रहा है सिक्योरिटीज को, एट द सेम टाइम कोलैटरल भी दे रहा है. एंड यहां पे लेंडर लेंड कर रहा है सिक्योरिटीज को, एट द सेम टाइम कोलैटरल ले रहा है. तो डिलीवरी वर्सेज डिलीवरी प्रोसेस में ये बोरोवर, ये लेंडर जो लेंड करेगा एंड बोरोवर जो बोरो करेगा, दिस टेक्स प्लेस साइमल्टेनियसली. ठीक है, दिस टेक्स प्लेस साइमल्टेनियसली, दिस इज डिलीवरी वर्सेस डिलीवरी बेसिस. सो डिलीवरी वर्सेस डिलीवरी मींस अ सेटलमेंट मैकेनिज्म व्हिच स्टिपुलेट्स द ट्रांसफर ऑफ सिक्योरिटीज फ्रॉम द बोरोवर ऑफ सिक्योरिटीज इज मेड साइमल्टेनियसली विद द ट्रांसफर ऑफ सिक्योरिटीज बाय द लेंडर. तो लेंडर ने जब अपनी सिक्योरिटीज ट्रांसफर कर दी कि येस यू कैन टेक द सिक्योरिटीज एंड बोरोवर ने भी डिसाइड कर लिया कि येस आई विल बोरो द सिक्योरिटीज, तो ये साइमल्टेनियस बेसिस पे हो रहा है. जब लेंडर ने लेंड करा तभी बोरोवर ने बोरो कर लिया. दिस इज डिलीवरी वर्सेस डिलीवरी मैकेनिज्म. ओके, सो डिलीवरी वर्सेस डिलीवरी बेसिस पे होगा. द फर्स्ट लेग ऑफ द जीएसएल ट्रांजैक्शन जिसमें लेंडिंग बोरोइंग हो रही है, द फर्स्ट लेग, नॉट द पे बैक, द पे बैक इज द सेकेंड लेग. ठीक है, तो जब लेंडिंग और बोरोइंग हो रही है, कोलैटरल दिया जा रहा है, दैट इज द फर्स्ट लेग ऑफ जीएसएल ट्रांजैक्शन, शैल सेटल ईदर ऑन टी प्लस जीरो और टी प्लस वन बेसिस. तो सेटलमेंट अपने अकाउंट में कब दिखेगा कि यस हमने बोरो करा है एंड वी हैव अ क्रेडिट ऑन द सिक्योरिटीज, अब हमारे अकाउंट में ये सिक्योरिटीज आ गई हैं, ऑन द नेक्स्ट डे और ऑन दैट डे इटसेल्फ. टी प्लस जीरो मींस ऑन दैट डे इटसेल्फ आपके अकाउंट में दिख जाएगा कि यू हैव बोरोड द सिक्योरिटीज और यू हैव लेंड द सिक्योरिटीज. एंड टी प्लस वन में नेक्स्ट डे आपके अकाउंट में रिफ्लेक्ट होगा. ठीक है, ऑल जीएसएल ट्रांजैक्शन सेटल थ्रू द सीसीआईएल, दैट इज द क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड. क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड
के थ्रू सेटलमेंट होगी सारी एंड द CCIL इज रिस्पॉन्सिबल टू नो द एंटायर ट्रांजेक्शन दैट इज हैपनिंग. CCIL को बताना पड़ेगा कि ये सारी एग्जीक्यूशन हो रही है, ट्रांजेक्शन इज टेकिंग प्लेस. द CCIL विल नो अबाउट एवरीथिंग. ओके, या कोई और सेंट्रल काउंटर पार्टी दैट इज CCP जो कि RBI अप्रूव करेगा गोइंग फॉरवर्ड कर भी सकता है. सो या तो वो या फिर CCIL. ओके, डिलीवरी वर्सेस डिलीवरी मैकेनिज्म भी समझ लिया. नाउ रिपोर्टिंग ऑफ ट्रेड. सो ऑल GSL ट्रांजैक्शन शैल बी रिपोर्टेड टू द CCIL. तो जो भी ट्रांजैक्शन हो रही है लाइक आई सेड CCIL को बताना पड़ेगा. कब? विद इन 15 मिनट्स ऑफ एग्जीक्यूशन. विद इन 15 मिनट्स ऑफ एग्जीक्यूशन. नाउ व्हाट इज दिस एग्जीक्यूशन? जब डिसाइड करा गया है कि फी अग्री हो गई. सो द GSL फी, व्हेन द फी इज अग्रीड ऑन बाय द लेंडर. सो फॉर एग्जांपल, व्हेन द लेंडर सेड माय फी विल बी 20% of the securities and the borrower agrees, okay, so 20% is your fees. Now once this fees is done and once it is decided that the borrower will borrow and the lender will lend, this means execution of security start ho gaya hai and iske 15 minutes ke andar CCIL ko information mil jani chahiye. So all GSL transactions should be reported to the CCIL within 15 minutes of execution, that is the time when GSL fee is agreed by both counterparties to the transaction or by the ETP. So, ya to ETP batayega, electronic trading platform will tell the CCIL, or both the counterparties, that is the borrower and the lender. Okay. Aur agar koi misreporting ho jati hai iske pure beech mein, is process mein, agar koi misreporting ho jati hai, ya multiple reporting ho jati hai, wo bhi notice mein lani chahiye to the CCIL. CCIL ko wo bhi batana padega agar koi misreporting ho gayi hai ya multiple reporting ho gayi hai. Okay. ओके, तो जो ये सिक्योरिटीज हैं, दीज सिक्योरिटीज आर एलिजिबल टू बी पार्ट ऑफ SLR. सो दीज सिक्योरिटीज कैन बी आर एलिजिबल टू बी पार्ट ऑफ द SLR. तो जो बोरवर ये सिक्योरिटीज बोरो कर रहा है, दीज सिक्योरिटीज आर दो सिक्योरिटीज जो बोरवर के SLR रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करे. सो जो बोरवर के SLR रिक्वायरमेंट्स के अंडर आए, ये वो सिक्योरिटीज है. सिमिलरली जो कोलैटरल लेंडर लेने को अग्री करता है, दिस can be the securities जो SLR के under eligible हो. So the securities borrowed under the GSLR, GSL transaction shall be eligible for SLR for the borrower. ठीक है? And the securities received as collateral under the GSL transaction shall be eligible for SLR for the lender. ठीक है? तो जो collateral lender ले रहा है, this should be the securities that are eligible for SLR for the lender. Similarly, borrower जो borrow कर रहा है, these are the securities that are eligible for SLR for the borrower. Okay, so what are these SLR securities? Securities eligible for SLR. I hope सबको पता ही होगा. हमने पढ़ा है, RBI exam में पढ़ना ही पड़ता है. These are dated securities, treasury bills, state government loans. Okay, so इनको कहते हैं eligible securities for SLR. Okay, so this was the entire news about government सिक्योरिटीज लेंडिंग गाइडलाइंस. अब ये ड्राफ्ट गाइडलाइंस आई है, इसका फाइनल अप्रूवल अभी तक नहीं आया है. द RBI इज वेटिंग टू इनवाइट डिस्कशन, टू हैव डिस्कशन ऑन दिस. एंड एट द सेम टाइम अगर किसी को कुछ सजेशन देने हैं इस पे, RBI इज वेटिंग फॉर दैट. एंड उसके बाद एक फाइनल गाइडलाइंस आएंगी. दीज आर जस्ट द ड्राफ्ट गाइडलाइंस. अब हमने समझ लिया ड्राफ्ट गाइडलाइंस में क्या है, वॉट इज द प्रोसेस, वॉट इज द टेनर. फॉर अस इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि कौन सी SLR एलिजिबल सिक्योरिटीज हैं, टेनर क्या होगा, डिलीवरी कैसे होगी, मैकेनिज्म, एवरीथिंग वी हैव अंडरस्टूड. द सेकेंड न्यूज टुडे इज अबाउट UPI लाइट. सो पेटीएम पेमेंट बैंक, पेटीएम पेमेंट बैंक लिमिटेड हैज लॉन्च्ड UPI लाइट एनेबल्ड बाय द NPCI. हम सबको पता है NPCI ही लाया था UPI लाइट फॉर मल्टीपल स्मॉल वैल्यू UPI ट्रांजेक्शन. तो UPI ट्रांजेक्शन के लिए होता है UPI लाइट. पहले हम देखते हैं UPI लाइट आया क्यों था एंड वॉट इज द पर्पज ऑफ दिस UPI लाइट. सो अब हमने सबको पता है UPI ट्रांजेक्शन क्या होती है, वॉट आर UPI ट्रांजेक्शन. पेमेंट एंड पेमेंट मैकेनिज्म में यूज होती है UPI ट्रांजेक्शन. सो द गवर्नमेंट वॉन्टेड यू नो फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़े, डिजिटल पेमेंट्स पेनिट्रेशन हो इंडिया में, एंड सो फॉर दैट UPI लाइट, UPI 1, 2, 3 ऐसे मैकेनिज्म लाए गए थे बाय द RBI, बाय द NPCI अलॉन्ग विद द RBI. ऐसे मैकेनिज्म लाए गए थे जिनसे फाइनेंशियल इंक्लूजन हो, डिजिटल ट्रांजेक्शन हो. ओके,
द गवर्नमेंट इज ऑब्वियसली एमिंग एट अ कैशलेस इकोनॉमी. सो जो भी पेमेंट्स हैं दे कैन टेक प्लेस डिजिटली. सो स्मॉल वैल्यू ट्रांजेक्शन के लिए, स्मॉल वेरी स्मॉल वैल्यू ट्रांजेक्शन के लिए, 200 रुपए तक की, 200 से कम तक की, ऐसी ट्रांजेक्शन के लिए UPI Lite was brought out by the NPCI and further by the RBI approved this. ठीक है, सो UPI Lite में क्या होता है, वेरी स्मॉल वैल्यू ट्रांजेक्शन. फॉर एग्जाम्पल, तो इसका अमाउंट था 200 रुपीज तक की ट्रांजेक्शन अगर किसी को करनी है तो आप UPI Lite के थ्रू कर सकते हैं, एंड ऑल्सो इन एन ऑफलाइन मैकेनिज्म. ठीक है, तो जनरली जो रूरल इकोनॉमी में लोग हैं, RRB ने भी डिसाइड करा था कि फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन एंड नॉन फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन में UPI Lite लेके आएंगे. सो द एम वॉज वेयर इंटरनेट पेनिट्रेशन इज नॉट गुड, फॉर एग्जाम्पल रूरल एरियाज, एंड एट द सेम टाइम द पीपल हु आर focused on small value transactions, who use small value transactions more, for them UPI Lite is very beneficial. So UPI Lite is a new payment system solution to process low value transaction using money stored in UPI Lite wallet. तो अब इसमें क्या करना है, पहले तो आपको UPI app पे account बनाना पड़ेगा, ठीक है, एंड आपको वॉलेट में स्टोर करनी पड़ेगी पैसे. ठीक है, सो द मनी शुड बी स्टोर्ड इन योर वॉलेट. अब वॉलेट पे मनी स्टोर करने के लिए इंटरनेट की सर्विस की जरूरत है टू स्टोर मनी इन द वॉलेट. बट UPI Lite ट्रांजेक्शन करने के लिए इनिशियली दो फेजेस में आया था ये. इनिशियली पूरा ऑफलाइन नहीं था, इनिशियली इट वॉज ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन. किस किस में ऑफलाइन है, किस में ऑनलाइन है, वो अभी समझेंगे. एंड देन इन फेज टू कंप्लीटली ऑफलाइन ये आया था. ठीक है, सो UPI Lite ऐसे इस प्रोसेस में आया था. इट इज फॉर स्मॉल वैल्यू ट्रांजेक्शन. तो इनिशियली नियर ऑफलाइन मोड पे आया था. वाइल पेमेंट फ्रॉम द UPI Lite कैन बी डन विदाउट इंटरनेट, दैट इज द ऑफलाइन मोड. फॉर डेबिट क्रेडिट के लिए अभी भी ऑनलाइन मोड था फर्स्ट फेज में. ठीक है, सो दिस वॉज डन इन द फर्स्ट फेज. हाउएवर UPI लेटर इन सेप्टेम्बर 2022 इट वॉज डिसाइडेड कि UPI जो है, जो सेकेंड फेज है UPI का, वो लॉन्च होगा, जिसमें पूरा ऑफलाइन होगा मैकेनिज्म. ओके, सो टू यूज UPI Lite यूजर्स मस्ट हैव द UPI ऐप. एनी यूजर ऑफ द UPI ऐप विल हैव द ऑप्शन टू एनेबल UPI Lite कॉल्ड ऑन डिवाइस वॉलेट. तो अपने वॉलेट में आप मनी ट्रांसफर करेंगे, जिसके थ्रू यू कैन मेक ट्रांजेक्शन जस्ट लाइक यू डू इन UPI. अब UPI Lite क्या होता है, इट इज जस्ट फॉर स्मॉल वैल्यू ट्रांजेक्शन. स्मॉल वैल्यू ट्रांजेक्शन के लिए UPI Lite लाया गया था, स्पेशली विदाउट द यूज ऑफ इंटरनेट. सो फेज वन में नियर ऑफलाइन मोड लॉन्च हुआ था. वॉट इज दिस नियर ऑफलाइन मोड? सो फेज वन में डेबिट आपका ऑफलाइन मोड पे हो सकता था, बट क्रेडिट आपका ऑफलाइन मोड पे नहीं हो सकता था. वॉट इज दिस डेबिट एंड क्रेडिट? सो फॉर एग्जाम्पल यू हैव गॉन टू मेक अ परचेज. ठीक है, आप एक परचेज करने गए, आपको मर्चेंट को पेमेंट देनी है. सो वेन यू आर पेइंग टू द मर्चेंट, आप डेबिट कर रहे हो अपने अकाउंट से, तो आप वो ऑफलाइन मोड से कर सकते हैं. इफ यू डू नॉट हैव इंटरनेट यू कैन डू इट थ्रू ऑफलाइन मोड. बट अगर मर्चेंट है, ही कैन नॉट रिसीव ऑन UPI Lite वॉलेट बिकॉज इट इज नॉट अवेलेबल इन ऑफलाइन फॉर्म फॉर द क्रेडिट ट्रांजेक्शन. तो अगर मर्चेंट के अकाउंट में क्रेडिट होना है, दैट वॉज नॉट पॉसिबल ऑफलाइन, उनके लिए दे वुड नीड इंटरनेट. ओके, सो ऑफलाइन ट्रांजेक्शन क्रेडिट के लिए नहीं थी, डेबिट के लिए थी इन फेज वन. लेटर ऑन इन सेप्टेम्बर 2022 इट वॉज डिसाइडेड कि डेबिट और क्रेडिट दोनों ही ऑफलाइन मोड पे अलाउ कर दिए जाएंगे. ओके, सो एनी मर्चेंट हु वॉन्ट्स टू रिसीव पेमेंट कैन डू दैट. ओके, यस, सो फेज टू में कंप्लीट ऑफलाइन मोड डिसाइड हुआ था कि होगा. सेप्टेम्बर 22 में इट वॉज डिसाइडेड कि ये लॉन्च होगा. द लिमिट ऑफ UPI Lite बैलेंस, लाइक आई सेड स्मॉल वैल्यू ट्रांजेक्शन होती है, तो बैलेंस कितना मेंटेन होता है, 2000. Funds can only be added in the online mode. Like I said, जब आपको funds add करने हैं अपने wallet में, then it can be only done in an online mode using AFA, additional factor authentication, जिसमें आपको authentication करवानी होती है as a user to the wallet. ठीक है, आपको अपनी authentication करानी होती है. और UPI auto pay का भी feature available है. Max transaction allowed is 200. तो minimum value transaction 200 ही allowed है. Okay. So, अब देख लेते हैं पेटीएम में क्या सर्विसेज अवेलेबल है. वंस लोडेड अ UPI Lite वॉलेट अलाउज अ यूजर टू डू इंस्टेंस ट्रांजैक्शन ऑफ ₹200 अंडर दिस प्लेटफॉर्म, मेकिंग द एंटायर एक्सपीरियंस क्विक एंड सीमलेस. अ मैक्सिमम ऑफ 2000 कैन बी एडेड ट्वाइस अ डे. तो ये जो पेटीएम पेमेंट का ऑप्शन है, अंडर दिस अ मैक्सिमम ऑफ 2000 कैन बी एडेड ट्वाइस अ डे, तो अब बन गया 4000, मेकिंग द क्यूमुलेटिव डेली यूसेज ऑफ 4000. अब पर ट्रांजैक्शन लिमिट है 200, बट आपका जो बैलेंस आप मेंटेन कर सकते हैं, दैट इज
4,000. So the UPI Lite provides user faster, secure and seamless low value transaction experience. ठीक है. So Paytm Payment Bank is the first payment bank जो कि जिन्होंने completely UPI Lite को launch करा है अपनी app पे. Now let's study the third news today. Liquidity to move to neutral. तो अब liquidity जो है हमारी economy में shift कर रही है from surplus to neutral. अब ये surplus में थी क्यों? Why was the liquidity in surplus? So during 2020, during the COVID crisis, both the government and the RBI wanted the people, the public to have money with them. Okay, so RBI ne bahut sare aise operations kare jiske through liquidity inject kar sake. At the same time, government ne bhi bahut sari schemes leke aaye. The government also brought out so many schemes so that, you know, lending can take place easily. PMGAY scheme was launched so that money can be given to female, I think, yeah. So it was for... females, 500 rupees would be given to them. Manrega wages bhi ease kari gayi thi. So all these steps were taken by the government to tackle the pandemic situation. ठीक है, अब RBI ने भी decide करा था कि liquidity inject करे economy में ताकि lending कर सके. So anybody who wants to lend from banks, it should be easy, it should be accessible. At the same time, low interest rate पे liquidity हो सके. For that, RBI injected liquidity in the economy. RBI ने measures के through OMOs, that is open market operations, repo operations. तो repo में क्या होता है? What happens in repo? So what happens in repo is if banks are in need of money, they can give collateral to the RBI and in turn RBI injects liquidity. RBI gives liquidity to banks. So RBI gives liquidity to banks in repo. So repo operations ke through OMOs, that is open market operations, jahan pe buying and sending, selling of securities hoti hai by the RBI. So when RBI directly buys and sells securities, OMO के थ्रू होता है ये, इसमें भी लिक्विडिटी इंजेक्ट करी जाती है. सो बहुत सारे ऑपरेशंस के थ्रू आरबीआई इंजेक्टेड लिक्विडिटी इन द इकोनॉमी ड्यूरिंग 2020 एंड 2021, आफ्टर विच क्या हुआ कि लिक्विडिटी बहुत ज्यादा सरप्लस हो गई इकोनॉमी में. नाउ इट वाज नीड टू पुल बैक द लिक्विडिटी. ठीक है, अब किसी की इकोनॉमी में बहुत ज्यादा लिक्विडिटी हो उससे क्या होगा? द इन्फ्लेशन विल डेफिनेटली राइज. सो इफ यू हैव अ लॉट ऑफ मनी विद यू, व्हाट विल हैपन? यू विल स्टार्ट परचेजिंग मोर, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी जिसकी वजह से, बिकॉज डिमांड इंक्रीज हो गई. सो दैट इज व्हाट वाज हैपनिंग. लिक्विडिटी बहुत ज्यादा थी. सो द आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी के जो स्टैंड्स थे दैट वर ऑल्सो हॉकिश, दैट वर ऑल्सो द सकिंग आउट ऑफ लिक्विडिटी फ्रॉम द इकोनॉमी. तो विड्रॉल स्टैंड्स था, एक्यूमुलेटेड विड्रॉल, ये सारे स्टैंड्स आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू भी ले रही थी. अब उनकी वजह से द लिक्विडिटी फ्रॉम सरप्लस इज नाउ मूविंग टू न्यूट्रल. ठीक है, सो लिक्विडिटी इन द बैंकिंग सिस्टम वॉज ब्रॉडली रिमेन्ड एट सरप्लस. वाई? आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, आफ्टर 2020 टू 2021 ये लिक्विडिटी सरप्लस में ही थी. ऑल्दो द डिग्री ऑफ एक्सेस कैश श्रंक considerably in 2022. So 2022 mein, because of hawkish monetary policy stance, because of accumulated withdrawal, in sab ki wajah se jo tha liquidity thodi kam ho gayi hai. Certain operations undertaken by the RBI in early 2020 set the nature of the next couple of months. Ab ye kya operations the? So for example, the operation was long term repo operations, targeted long term repo operations. I already told you repo ke through inject hota hai money economy mein. तो टारगेटेड लॉन्ग टर्म रेपो के थ्रू आरबीआई इंजेक्टेड मनी इन द इकोनॉमी. उसके अलावा और कैसे सकआउट हो रही है? अब एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर आ रहा है जिसकी वजह से एडवांस टैक्स पेमेंट्स होंगी. ठीक है, एडवांस टैक्स पेमेंट होंगी टुवर्ड्स द एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर इन मार्च. दैट विल ऑल्सो ब्रिंग डाउन लिक्विडिटी फॉर द बैंक्स. तो बैंक्स की लिक्विडिटी कम हो जाएगी. अब बैंक्स की अगर लिक्विडिटी कम हो जाएगी, वॉट विल हैपन? सो दिस डिक्रीजिंग लिक्विडिटी on the banks will further force the banks to increase deposit rates. Banks apne deposit rate increase kar denge so that deposits in the banks can increase and these deposits can be converted into credit. To abhi kuch time se kya ho raha tha, credit rate bahut zyada tha but deposit rate itna nahi tha. Ab wo credit itna zyada kaise tha? Kyunki banks ke paas liquidity thi, that was from RBI. Now what will happen if liquidity from the RBI is reduced? Banks will be forced टू इंक्रीज द डिपॉजिट रेट. ठीक है, तो डिपॉजिट रेट इंक्रीज कर देंगे जिसकी वजह से बैंक्स के पास बहुत ज्यादा डिपॉजिट आएंगे एंड दीज डिपॉजिट्स विल इंक्रीज लिक्विडिटी फॉर द बैंक्स अगेन विच विल फर्दर बी क्रिएटेड इनटू क्रेडिट. ठीक है, अगेन वो उस लिक्विडिटी से क्रेडिट दे पाएंगे. ओके, सो लाइक आई सेड 2020 में रेपो ऑपरेशंस जो हुए थे
उनके वजह से बहुत ज्यादा लिक्विडिटी आई थी. अब व्हाट आर दीज टारगेटेड लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशंस? दीज आर नथिंग बट वर्क लाइक रेपो ऑपरेशंस. इट इज जस्ट दैट ये लॉन्ग टर्म के लिए आए थे, लॉन्ग टर्म के लिए आए थे, 3 years के लिए आए थे. सो फ्रॉम अ लॉन्ग मैच्योरिटी पीरियड ऑफ 1 year एंड 3 years, ठीक है, तो 1 to 3 years के लिए ये आए थे. एंड उस टाइम पे डिसाइड हुआ था कि 1 lakh crore विल बी इंजेक्टेड इन द इकोनॉमी. सो 1 lakh crore विल बी इंजेक्टेड बाय जस्ट दिस मैकेनिज्म. सिर्फ एक इस मैकेनिज्म की वजह से ही इतना अमाउंट लिक्विडिटी इंजेक्ट हो गई थी इकोनॉमी में. एंड और भी बहुत सारे ऑपरेशन की वजह से लिक्विडिटी वॉज इंजेक्टेड इन द इकोनॉमी. इंटरेस्ट रेट, जिस रेट पे ये रेपो ऑपरेशन होंगी, दैट वॉज सपोज टू बी रेपो रेट ओनली. ओके, अब इन रेपो जो लॉन्ग टर्म टारगेटेड लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन थे उनको ऑन टैप कहा जाता है. वाई ऑन टैप? तो जब भी किसी बैंक को नीड होगी लिक्विडिटी की, दे कैन एनी टाइम गो टू दिस टू द आरबीआई एंड आस्क फॉर मनी. सो इट इज दैट इज वाई इट इज ऑन टैप. दिस फैसिलिटी इज ऑलवेज अवेलेबल. ऐसा नहीं है कि आरबीआई कोई स्पेशल ऑपरेशन कर रहा है जिसकी वजह से विद इन 1 month ओनली यू कैन बोरो एंड देन यू कैन नॉट. सो इट इज एन ऑन टैप फैसिलिटी, ऑन नीड बेसिस होता है. सो वेन एवर अ बैंक नीड्स मनी, दे कैन गो टू द आरबीआई एंड आस्क फॉर लिक्विडिटी. अब कंडीशंस क्या थी इसमें? कुछ कंडीशंस थी कि जो लिक्विडिटी आएंगी, दिस शुड बी डिप्लॉयड इन कॉर्पोरेट बॉन्ड्स, कमर्शियल पेपर्स एंड नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स इशूड बाय एंटिटीज फॉर स्पेसिफिक सेक्टर्स. तो इन सेक्टर्स के थ्रू लिक्विडिटी जो थी यहाँ पे डिप्लॉय होनी चाहिए थी. सो द लिक्विडिटी वॉज सपोज टू बी डिप्लॉयड इन ऑल दीज सेक्टर्स. अब ये मेथड क्या था? ई कुबेर मेथड के थ्रू LTRO पॉसिबल था. Yes, so this was carried through E-Kuber. What is E-Kuber? It is core banking solutions. So banks जो है अपना account, current account maintain करते हैं RBI के अंदर. So through this RBI की transactions possible होती हैं. At the same time, banks can use these current account at any time and at any place throughout the country. So E-Kuber जो है, it is a core banking solution of the RBI which enables each bank to connect their single current account across the country. So they can use their current account at any time and across the country. At the same time, bank can give customer centric services as well, available 24/7 under this e-kuber system. Aur jo RBI ki transactions hoti thi banks ke sath, wo bhi e-kuber mechanism, that is the core banking solution mechanism, iske through possible tha. Okay, and why was this done? Why was long-term repo operations done? The basic purpose, the first purpose was definitely to inject liquidity in the economy. But along with that, long-term loans ke rate kam karna. So RBI was giving, loans for a longer period under this repo operations at lower interest rate. Ab jab banks ko lower interest rate pe borrowing kar pa rahe hain, banks further short-term rates bhi kam honge. And at the same time, long-term जो लेंडिंग आरबीआई जो बैंक्स कर रहे हैं, द रेट विल ऑल्सो डिक्रीज ऑन दैट. सो द डिडक्शन इन द लॉन्ग टर्म रेट ऑफ इंटरेस्ट वुड फोर्स द बैंक्स टू रिड्यूस द रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन शॉर्ट टर्म लोन्स एज वेल. क्योंकि जनरली क्या होता है, लॉन्ग टर्म लोन्स के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है दैट इज मोर देन शॉर्ट टर्म. ठीक है, क्योंकि आप पैसा बहुत ज्यादा टाइम पीरियड के लिए ले रहे हो, सो डेफिनेटली रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा होगा. तो क्योंकि द आरबीआई वॉन्टेड कि जो बोरोइंग्स हैं इन द इकोनॉमी दैट कैन हैपन at a reduced rate, so reduced rate of interest pe borrowing ho sake by the consumers from the banks. So that is why banks ko RBI bhi kam interest rate pe paisa de raha tha. That is for long term loans ke liye jo borrowing kar sakte hain uska rate of interest kam ho jaye. Okay, and the incentivized to banks to reduce the overall lending rates. Ab agar banks ko paisa kam rate pe mil raha hai, further lending will also take place at lower interest rate. And improved monetary policy transition. Okay, अब इसके अलावा क्या होता है? तो yes, this I've already explained. अब क्या होगा? अगर liquidity dry up हो रही है in the economy, what will happen? The banks are forced to raise their deposit rates, which will garner strong credit in demand. Credit demand. ठीक है? So banks उस deposits को लेके credit कर सकते हैं अपनी economy में. Okay. So this brings us to the end of the session. आज के लिए इतनी ही news थी. This is our app. If you haven't already downloaded, you can. Let's start with the first question. Which of the following statement is our correct about recently released draft government security lending guidelines? The government securities issued by the central government, excluding the treasury bill, ध्यान से पढ़िएगा, excluding the T bill, shall be eligible for lending borrowing under a GSL
transaction, this is correct. The government security is issued by the central government, including the treasury bill. At the same time, the state government issued securities shall be eligible for placing as collateral. Yes, this is also correct. The GSL transaction shall be undertaken for a minimum period of 1 day and a maximum period of 90 days. This statement is also correct. Okay, dash means a settlement mechanism which stipulates that transfer of securities from the borrower of securities is made simultaneously with the transfer of securities by the lender of securities. Iska answer aap denge, bahut zyada easy hai. I've already explained this in the video itself. Okay, which of the following is our securities eligible for SLR? Again, a very easy question. I want you to reply in the comment section below ki kya answer hoga. Bahut zyada easy hai and also very important for phase 1. Phase 1 mein bahut aram se aa sakta hai ye question. Which are the eligible securities for SLR? Dash is a new payment solution to process low value transactions using money stored in Dash wallet. The answer is UPI Lite. Low value transactions ke liye UPI Lite laya gaya tha. Okay, so the Reserve Bank of India undertook emergency measures to shield the economy from COVID-19 crisis in 2020. Liquidity in the banking system has broadly remained at a surplus. The RBI restored to LTRO measures. Which of the following statement is correct about LTRO? So this facility can be availed by any bank when the need for liquidity arises, which means it is on tap facility, correct? Carried out through Kuber, yes. It was aimed at increasing the rate of interest on short-term loans. So, ab ye iska answer aap batayenge. It was to increase the rate or to decrease the rate. Okay. One more point that I want to mention here. So, ye long-term repo operations hue the. These were to inject the liquidity in the economy. Ab ye suck out kaise kar raha hai RBI? Why is the liquidity reducing? Because jo long-term repo operations mein securities li gayi thi, ab unka redemption ho raha hai. So, in February, a lot of securities, a major chunk of securities are going to be redeemed. So, ye 3 years ki securities thi, a lot of securities are going to be redeemed. Inka redemption hoga, which means the banks will pay back the amount of loan that they have brought, that they bought from the RBI. So, ab sara paisa jo banks ke paas tha, which they had borrowed earlier, they will have to repay. ठीक है तो जो सिक्योरिटीज की रिडेम्पशन होगी एलटीआरओ मैकेनिज्म के थ्रू वो अब फाइनली फेब्रुअरी में होगी बिकॉज ऑफ विच लिक्विडिटी विल रिड्यूस दिस वाज वन पॉइंट दैट आई फॉरगॉट टू मेंशन ओके सो यस दैट्स ब्रिंग्स अस टू द एंड ऑफ द सेशन थैंक यू फॉर वॉचिंग आई होप यू लाइक्ड